तो फ्रेंड्स पुलकित का भी दिल नहीं कर रहा है बोलने को, लीना भी थक गई है, सो मैं भी थक गया हूँ बोल बोल के। चलते हैं, पता चला नहीं पुलकित ने क्या बोला, तो चलो चलते हैं। हेलो फ्रेंड्स, यू वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। और आज के ब्लॉग में आपको बहुत मजा आने वाला है, गारंटेड। सो बने रहिए हमारे साथ, लेट्स स्टार्ट। क्या हो पुलकित, बड़े सुस्त से बैठे हो, बात नहीं कर रहे हो? बात नहीं, तो बात करने को दिल नहीं कर रहा है? इतने थक गए? उधर मम्मा भी नहीं कर रही है बात, मम्मा बोल रही है मैं भी थक गई हूँ। पुलकित के को बोल बोल के कि पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, पुलकित पढ़ पढ़ के थक गया है, तो पुलकित का भी दिल नहीं कर रहा है बोलने को। तो फ्रेंड्स पुलकित का भी दिल नहीं कर रहा है बोलने को, लीना भी थक गई है, सो मैं भी थक गया हूँ बोल बोल के। अरे कहना क्या चाहते हो? सो एक गेम खेलते हैं, है ना पुलकित? कि अभी बजे हैं सुबह के 10:30 और शाम के 7 बजे तक, ठीक है 7 बजे तक ना हम बात ही नहीं करेंगे एक दूसरे से। फिर हम बोलेंगे कैसे? हम सिर्फ बात करेंगे लिख के या फिर इशारों से। तो थोड़ा सा ना ट्विस्ट देने के लिए हम क्या करेंगे कि फोर्सफुली ना बात करवाएंगे। जैसे मैं बात करूंगा आपसे ना, और अगर आपने बात कर दी, मैं फोर्स करूंगा आपको कि आप मेरे से बात करो। अगर आपने बात कर दी तो आपको मिलेगी पनिशमेंट। तो जैसे मैंने आपसे भूल से बात कर ली कि पुलकित, और आपने जवाब दे दिया, तो फिर आप हुए गिल्टी, आपको मिलेगी पनिशमेंट। सो इस तरह से पनिशमेंट डिसाइड करेंगे। जैसे पनिशमेंट ये होगी कि जो फोर्सफुली बात करवा देगा वो बोलेगा कि कोई डांस करना होगा या गाना गाना होगा, उसकी चॉइस का। तो पुलकित बोल रहा है कोई फिजिकल एक्टिविटी भी हो सकती है, जैसे पुशअप वगैरह या कुछ और, कुछ इस तरह से भी कुछ भी बोल सकते हैं दूसरे को, वो भी करना होगा। ठीक है, डन है भाई पुलकित, ओके। देखिए घड़ी में टाइम 10:30 हुए हैं, सो अब से गेम शुरू होती है हमारी। सो स्टार्ट करते हैं बस अभी, राइट नाउ। यार इसको लिख के बताना पड़ेगा पुलकित को, ऐसे नहीं समझ आ रहा है इसको। तो नहा गया भाई। स्टडी करनी पड़ेगी भाई। पुलकित खान से लिख के आया, मैंने सोचा चलो पुलकित से बुलवाते हैं। तो बहुत ज़्यादा रोकना अपने आप को बोलने से। क्या लिख दिया? It's done. पापा मैंने कर लिया, पढ़ लिया मैंने सारा। अभी तो बैठे थे आप यार, इतनी जल्दी खत्म कर दिया? ओ देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। मुझे ध्यान ही रहा कि बोलना नहीं था। अब तो करना, अब तो पनिशमेंट मिलेगी मतलब। ठीक है भाई। क्या आप करोगे 20 पुशअप्स नॉन स्टॉप। 20? हाँ। कम कर लो थोड़ा सा यार। नहीं यार 20 तो बच्चा भी कर सकता है। क्या बात कर रहे हो और यार? क्या? चलो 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 भाई। चलो करो करो। अरे मैंने ही गेम बनाई और मैं ही फंस गया। सबसे पहले चलो करो। जगह तो बना लो, मैं जगह बना लो जगह बना लो। सब जगह तो कपड़े कपड़े रखे हैं। ये समझ आ गई ना, और विंटर्स खत्म हुई, बस अब सब पैकिंग हो रही है।
चलो भाई कर 20 पुशअप्स। रुक जाओ। हेलो 1 2 3 स्टार्ट। 1 2 3 4 19 20 हो गया। ओ भाई वर्कआउट हो गया वर्कआउट। चलो भाई खेलते हैं। आपकी वाइट है मेरी ब्लैक है। ओके अब नहीं बोलूंगा भाई। ओके तो अभी खाना खाते हैं। Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo. Loo loo, skip to my loo. Loo loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling. अच्छा सुनो, खाना कैसे? अच्छा था। पनिशमेंट मिलेगी। मिलेगी अब। हाँ भाई पनिशमेंट बनती है पुलकित की। तो ये करेगा 20 पुशअप। 20 कुछ और दे दो। 10। नहीं 20 कर। ठीक है। चलो स्टार्ट। ये पुशअप है। अरे हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, करो करो करो। नहीं कुछ और दो। नहीं आते मुझे। यही करो यही करो। मुझे ना दे देना, मेरे से नहीं होंगे। कितने हुए काउंट कौन कर रहा है? 10 अच्छा 11 20 भाई भाई अब चैलेंज अगेन स्टार्ट। आपने तो दोबारा बोल दिया। मैंने बोला कि चैलेंज अब शुरू है। पुलकित तो चला गया साइकिलिंग करने, लीना के साथ। सो मैं भी जाता हूँ देखता हूँ। पर आज हमारा पता ही है आपको कि चैलेंज क्या है कि बात नहीं करनी है एक दूसरे से। बात करेंगे तो मिलेगी पेनल्टी, मतलब पेनल्टी भरनी पड़ेगी। सो एक बार तो दिन में भर चुका हूँ, पुलकित भी भर चुका है, अभी लीना बची हुई है। तो कोशिश करेंगे लीना से बुलवाने की, सो लीना को भी कुछ ना कुछ पेनल्टी पड़े। सो अभी तो चल रहा हूँ मैं नीचे। मिल गए हमें पुलकित साहब। मौसम है आज ठंडा ठंडा। यहाँ तो बारिश नहीं हुई है पर लग रहा है पहाड़ों में बारिश हुई है, इसलिए मौसम ठंडा ठंडा है। बर्फ पड़ रही है। हमारे फ्रेंड और हमारे सब्सक्राइबर, ऑल द बेस्ट फॉर एग्जाम्स। Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my loo, my darling. Skip to my loo, loo loo. Skip to my loo, loo loo. Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo, loo loo. Skip to my loo, loo loo. Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Little red wagon, painted blue. Little red wagon, painted blue. Little red wagon, painted blue. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo. अरे कहना क्या चाहते हो?
चलते हैं, पता चला नहीं पुलकित ने क्या बोला, पर चलो चलते हैं। मुझे लग रहा है झूले के लिए बोल रहा है शायद। Skip to my loo, my darling. Off to Texas 2x2. Off to Texas 2x2. Off to Texas 2x2. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is भाई पता नहीं कहाँ कहाँ ले जाएंगे भाई साहब। darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. हॉरर मूवी वाला सीन लग रहा है। अब चलेंगे हम घर। लीला नहीं बोली आज, मुझे और पुलकित को तो पेनल्टी पड़ चुकी है। क्या बन रहा है, बता दो क्या बन रहा है। अब तो बन चुके हैं, अब बन चुके नहीं है, अरे कहना क्या चाहते हो? बन चुके हैं 7 और चैलेंज हो चुका है खत्म। मैं और पुलकित हार गए हैं और लीना गए हैं जीत। तो लीना को कांग्रेचुलेशन बोल देते हैं। चलो अब मम्मी जीत चुकी है। तो आज के चैलेंज के विनर हैं लीना। तो फ्रेंड्स आज के ब्लॉग का यहीं पे करते हैं एंड। मिलेंगे नए ब्लॉग में। टिल देन टेक केयर, स्टे हेल्दी एंड बाय।